लड़का, मुझे लड़का था, बढ़िया था आदत। हाँ अच्छा था, आदत बहुत बढ़िया थी इसकी। लड़का बड़का छोड़ो, एक काम करो जी, चाय मंगा लो, चाय का मन हो रहा बहुत ज्यादा, मौसम भी बढ़िया। चाय मंगा वाय लो। नहीं भाई, तो ये पिरा यू क्या है, यू क्या हुआ? हेल पीने लग गया तू? हाँ वो पैसे कुछ सागर मेरे पास, ये पीऊँ आजकल मैं। क्योंकि फल वल तो ना खा रहा हुआ, मेरे वाला एवोकाडो भी आ गया मेरे ख्याल से। हरे कलर का जो होता, हरे कलर का नहीं सारा यार, अभी तो ये चालू है बस मेरी। ये है ये जरा, ठीक है तो देखते हैं। एनर्जी के लिए पी लूँ मैं ये। एनर्जी? तेरे चूतरान पे जो एनर्जी हो रही है इसको सही करा ले पहले भाड़ू। खांसी की दवाई है, खांसी की दवाई जो अपने वहां मिले ना डिस्पेंसरी में, वही फायदा ना इसका, ले जाओ खांसी का सिरप, बच्चे ले जाओ।